दुनिया की सबसे बड़ी ततैया द्वारा डंक मारा गया। आज दुनिया की सबसे बड़ी ततैया मुझे डंक मारने वाली है। ये एक अनोखा मौका है क्योंकि 5 साल बाद हमें आखिरकार मिला। ये एक बहुत बड़ी टारंटुला का शिकार कर रही थी। इसमें बहुत ही शक्तिशाली जहर है और मुझे पता है कि मुझे दूसरा मौका नहीं मिलेगा। चलो इसे करते हैं। वह ततैया सबसे बड़ी है लेकिन आमतौर पर इंसानों के खिलाफ आक्रामक नहीं होती। ठीक है, मैं दिलाने हूँ और यह दुनिया में सबसे बड़ी ततैया का डंक है जो विशाल मकड़ियों का शिकार करती है। 2, 1. ततैया मुझे काटने में सफल रही लेकिन मैं कायर था और उसे बाहर जाने दिया, इसलिए हम वापस वहीं हैं। 5 मिनट बाद, 10 मिनट बाद, 1 घंटे बाद और अगले दिन